पेट्रोल पंप के सामने ला लिए। Suara di kasur tuh. दादा सुara का क्या हुआ? क्यों? सेहत के लिए ठीक है। ये नुकसान है। साला बड़ा के देनी है, बड़ा बोल ये था कल शामिल वैसे कल मंडा हुआ था। और वाक भाई ना थोड़ी बना दे लाट को ये तो इना को ले छोटा साइज ये तो छोटा साइज होना 8 वाला को भाई बाबा तुम कह रहा हैं बाबा की सरकार उधर मुरीदी शुरू दी दादा उसे फकीरी मुरीदी है तुझी मन दो नकली फकीर नहीं ओरिजिनल फकीर है पति ठीक है ठीक है ना लंबा लग रहा है ये जेड़ा दिया ना सारा गंद चटा और एक बार कल कार रोड पे लगा हुआ है ना फकीर बैठ मड़ा नहीं फकीर है उन्होंने कितनी तरक्की की फकीर है ठीक है डॉक्टर रखा है